रीवा और शहडोल संभाग में बीते 2 दिनों से लगातार मूसलाधार बारिश हो रही है। भारी बारिश के चलते शहडोल जिले की सोन नदी और महानदी जैसे बड़े जल स्रोत उफान पर हैं। जगह जगह नदी नाले तूफान मारते नजर आ रही हैं और आम जनजीवन पूरी तरह से बिखर गया है। शहर की सड़कों से लेकर मोहल्लों तक पानी भर चुका है। शनिवार की दोपहर हालात और भी गंभीर हो गए जब शहडोल रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर भी पानी भर गया। रेलवे ट्रैक पर पानी इस कदर बहता दिखा कि मानो नदी का बहाव हो। इस जल भराव के कारण कटनी, रायपुर और बिलासपुर की ओर जाने वाली कई ट्रेनों का संचालन प्रभावित हुआ। कुछ ट्रेनों को लेट कर दिया गया तो कुछ समय के लिए रेल आवागमन पूरी तरह ठप हो गया।